दुनिया के 3 ऐसे महंगे बाइक्स जिनकी कीमत सुन के अंबानी का भी चड्डी फट जाएगा और लास्ट वाला देखकर अंबानी भी यही बोलेंगे। उससे पहले पापा की शेरनी लाइक करो और असली मर्द लाइक करके सब्सक्राइब कर दो। अगर आप कुछ नहीं करोगे तो मैं समझ जाऊंगा कि आप कुछ और ही हो। नंबर 1 ये है दुनिया के सबसे महंगे बाइक में से एक। इसकी कीमत लाखों में है। इसका डिजाइन बहुत ही यूनिक है। नंबर 2 इस बाइक को देखो, ये दुनिया में सिर्फ एक ही पीस बना है और इसे लेट के चलाना पड़ता है। नंबर 3 ये है दुनिया की अलग ही लेवल का बाइक। इसका किलर डिजाइन देखकर आप भी बौखला जाओगे। इसकी कीमत